हमने कभी सोचा भी नहीं था न्यू स्टीयरिंग सिस्टम लगने के बाद हमारा स्वराज कुछ ऐसी परफॉर्मेंस देगा जैसी इसी तरह मेरे सभी भाइयों को। तो भाई लास्ट वीडियो में हमने अपने ट्रैक्टर का स्टीयरिंग सिस्टम बना दिया था, जिसके बाद अब हमें उसमें लगाने थे टायर, जिसके लिए मैं फटाफट से अपने टायरों की फिटिंग करने लग जाता हूँ और उनको अच्छे से टाइट भी कर लेता हूँ। दोनों टायरों को लगाने के बाद मैं इसके हाथ से टेस्टिंग करके देखता हूँ तो ये अच्छे से वर्क कर रहा था, जिसके बाद बैटरी से भी ये प्रॉपर्ली वर्क कर रहा था और इसकी शो लगने के बाद कुछ ऐसी लुक आ रही थी और इसकी सेंटर पिन भी अच्छे से वर्क कर रही थी। जिसके बाद मैंने इसकी काफी टेस्टिंग की और ये प्रॉपर्ली वर्क कर रहा था और इस बार ये परफेक्ट बन गया था और मेरे पास इसका एक ही पीस बचा हुआ है, मैं आप में से किसी को दूंगा और इसके बाद मैं स्वराज नहीं बनाऊंगा क्योंकि मेरे जॉन डियर का काम चल रहा है। जिस भाई को भी स्वराज चाहिए उसको कुछ नहीं करना, बस कमेंट करो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि 1-2 दिन में मैं इसका भी गिव अवे करने वाला हूँ। मिलते हैं अगले व्लॉग में।